अरे बुढ़िया, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी वॉशिंग मशीन में कपड़े डालने की? हटो यहाँ से। अरे सोनू, मेरी दादी को धक्का मार के तूने अच्छा नहीं किया। तेरे से भी अच्छा वॉशिंग मशीन अगर मैं ना बनाया तो मेरा नाम भी राजू नहीं। चलो दादी, घर चलते हैं। अरे इन अमीर लोगों की थोड़ा सा भी इंसानियत नहीं है। मेरी दादी की शरीर टिक नहीं है, फिर भी धक्का मार दिया। ठीक है, कोई बात नहीं। मैं लकड़ी से ऐसा वॉशिंग मशीन बनाऊंगा जिसे देख के सोनू का आंखें बाहर आ जाएगा। दोस्तों, मुझे वॉशिंग मशीन बनाने में बहुत मेहनत लग रहा है। आप लोग दादी के लिए एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज। एक बॉटम ही तो दबाना है। और आपका दादी जिंदा है तो ये इमोजी कमेंट कर देना। फाइनली दोस्तों, वॉशिंग मशीन बन गया। अब इसे दादी को देके आता हूँ। अरे दादी तो खुश हो गया मेरी वॉशिंग मशीन देख के।